तो देखो यार, आज मैं आपको 3 ऐसे बाइक के बारे में बताता हूँ जिनकी रफ्तार इतनी तेज है अगर वो किसी रोड पे अपनी टॉप स्पीड में चले तो आप उन्हें अच्छे से देख भी नहीं पाओगे। हाँ यार सच में। और लास्ट वाला बाइक तो हम सबकी ड्रीम बाइक है, तो उसे बिल्कुल भी मिस मत करना। लेकिन उससे पहले आप मुझसे प्रॉमिस करो कि जैसे ही आपका फेवरेट बाइक आएगा आप वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दोगे। हाँ तो चलो स्टार्ट करते हैं। नंबर 1 में आता है कावासाकी निंजा G900। इसका टॉप स्पीड है 255 किलोमीटर पर आवर। नंबर 2 में आता है कावासाकी निंजा ZX-10R। इसका टॉप स्पीड है 300 किलोमीटर पर आवर। नंबर 3 में आता है इन दोनों की सरदार यानी कि कावासाकी निंजा H2R और इसका टॉप स्पीड है 400 किलोमीटर पर आवर। H2R को जो दिल से लव करता है वो कमेंट में रेड हार्ट टाइप कर